मालेगाव मॉन्सफोटातील खटल्यातून निर्दोष सुटल्यानंतर साध्वी सिंग यांनी एक खळबळजनक दावा केलाय मालेगाव मॉन्सफोटाच्या तपासावेळी मोदींचं नाव घेण्यासाठी दबाव टाकण्यात आला असं धक्कादायक वक्तव्य साध्वी सिंग यांनी केलंय परमवीर सिंहांनी अतोनात अत्याचार केल्याची गंभीर बाब देखील त्यांनी नमूद केलेली आहे असा आरोप माजी खासदार साध्वी सिंग ठाकूर यांनी केलाय मोदींप्रमाणेच मोहन भागवत आणि आदित्यनाथांचं नाव घेण्यासाठी सुद्धा आपल्यावर तपास यंत्रणांनी दबाव टाकल्याचा आरोप त्यांनी केला आहे साध्वी प्रज्ञा वक्तव्या लिखित में सब कुछ दिया है और मैंने जिन जिन के नाम लिए हैं सभी के नाम जो हमें कहने पर मजबूर किया गया तो वो सब किया है उन्होंने कि इनके नाम लो इनके नाम लो सबके नाम लेकर के और तुम ये बोलोगी तो हम तुम्हें तो नहीं पीटेंगे यानी मुझे मुझे टॉर्चर करना ही उनका उद्देश्य था और नहीं अगर इनके नाम नहीं लेती हूँ जो वो कह रहे हैं तो फिर हम तुम्हें टॉर्चर करेंगे तो उसमें सभी के नाम आए हैं मैंने लिखित में सब दिया है माननीय योगी जी का है माननीय मोहन भागवत जी का है माननीय सुदर्शन जी का है और इंद्रेश जी का है और मैं कुछ नाम भूल रही हूँ तुम लोगों की सब भीड़ के कारण लेकिन बहुत सारे नाम उन्होंने ऐसे लिए हैं आ, राम जी माधव का नाम लेने के लिए बोला है और और भी कुछ नाम है जो मैं अभी भूल रही हूँ ले, लेकिन सत्य जो है ना वो प्रकट होता है और सत्य प्रकट हुआ माननीय मोदी जी का भी नाम लिया था मुझे मुझे मैं गुजरात में रहती थी इसलिए उन्होंने मोदी जी का भी नाम मुझसे कहलवाने का प्रयास किया मैंने किसी का नाम नहीं बोला क्योंकि सब असत्य कहलवाना चाह रहे थे इसलिए मैंने किसी का नाम नहीं बोला तर या संदर्भात काही वेळापूर्वीच उपमुख्यमंत्री एकनाथ शिंदेंनी फोनवरून प्रतिक्रिया दिली आहे ते काय म्हणाले पाहूया